स्किप को वायर रोप को टाइट करने जा रहे हैं। देखिए बार बार जो है ना ये वायर रोप ही उल्टा हो जा रहा है। से बोले तो स्किप एग्रीगेट से जब हम लोग का टॉप पर जा रहा है तब हम लोग का क्या हो रहा है, साउंड आ रहा है। तो दोस्तों एक भाई का कॉल आया था जो हम लोग का स्किप बकेट का जो वायर रोप है उससे रिलेटिव प्रॉब्लम है। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ये आप लोग का जानना जरूरी है। इसीलिए मैं सोचा एक वीडियो ही बना देते हैं, क्योंकि उस भाई का फोटो भी यहाँ पर आया था जो उनको सोल्यूशन तो मैं बता दिया हूँ। खैर जो भाई लोग को बार बार ये प्रॉब्लम आती है तो ये आप लोग को कैसे पता चलेगा, इसीलिए सोच रहा हूँ कि आप लोग को साथ भी ये शेयर किया जाए कि आप लोग का भी जो प्रॉब्लम है वो सोल्व हो सके। पहले तो जो हम लोग का बॉटम से बोले तो स्किप एग्रीगेट से जब हम लोग का टॉप पर जा रहा है तब हम लोग का क्या हो रहा है, साउंड आ रहा है। बोले तो खट देना आवाज़ आ रहा है, मतलब एक्स्ट्रा साउंड आ रहा है। ठीक है, नीचे जा रहा है तब पर भी आ रहा है और ऊपर जा रहा है तब पर भी आ रहा है। तो इसका सोल्यूशन तो आप लोग को बताऊंगा। और इसमें एक प्रॉब्लम ये हो रहा है इनका, ये बार बार जो है ना ये वायर रोप ही उल्टा हो जा रहा है। ये देख रहे हैं, ये बार बार जो ये वायर रोप है ये वाला जो नीचे हो जा रहा है, जो हम लोग को ऊपर से रहना चाहिए, ये बार बार जो ये ड्रम है ना, ये पूरा ड्रम दिख रहा है, ये ड्रम ही उल्टा हो जा रहा है। मतलब ये क्या हो रहा है कि ये ज़्यादा घूम जा रहा है। बहुत सारा यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो आप लोग को दिखेगा कि इसमें हो क्या रहा है, ये जो प्लांट आप लोग का ये स्किप वायर रोप का जो ड्रम दिख रहे हैं ये M1T बैचिंग प्लांट का है। ठीक है, तो इनको तो सोल्यूशन बता दिया हूँ कि कैसे कैसे होता है और आप लोग को कैसे पता चलेगा, तो इस वीडियो के माध्यम से चलने वाला है। और चैनल पर नए लोग हैं तो चैनल को सब्सक्राइब फॉलो करके वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। देखिए इसमें हो क्या रहा है कि जब स्किप बकेट टॉप से जब बॉटम पर जा रहा है, बोले तो जो अपना स्किप बकेट एग्रीगेट के पास जा रहा है बॉटम पे, तो वहाँ पर जाते जाते ही जो ये है वायर रोप, अब साउंड तो एक्स्ट्रा आ ही रहा है और उसमें हो क्या रहा है, जो ये वायर रोप है ये ऊपर की तरह रहना चाहिए बट ये उल्टा हो जा रहा है। बार बार क्या हो रहा है, वायर रोप उल्टा हो जा रहा है। तो उल्टा क्यों होता है, किन कारण के चलते उल्टा होता है, इसमें दो कारण होता है जो आगे हम लोग वीडियो में जानने वाले हैं। और इसमें ये भी समझते हैं कि इसको सेटिंग करना पड़ता है, जो वायर रोप का है दोस्तों उसको सेटिंग करना पड़ता है। सेटिंग इसलिए करना पड़ता है दोस्तों, क्या होता है अब स्किप बकेट जब आप लोग को बॉटम पर जा रहा है तब एक्स्ट्रा साउंड आता है। बॉटम किसको बोलते हैं, बॉटम जो आप लोग का स्किप बकेट जहाँ रुकता है, जिसे मैं बोले कि जो हम लोग का एग्रीगेट का होता है वो हम लोग का बॉटम पॉइंट होता है। और जब हम लोग का स्किप मिक्सर के ऊपर आता है तो वहाँ पर हम लोग का क्या होता है कि वो हो जाता है टॉप पॉइंट। ठीक है, तो आप लोग समझिए, इसकी बॉटम बोलूँ तो नीचे का समझिएगा, टॉप बोलूँगा तो ऊपर का समझिएगा। जब ऊपर की ओर जा रहा है तब पर भी एक्स्ट्रा साउंड आ रहा है और नीचे भी जा रहा है बॉटम पर तब पर भी एक्स्ट्रा साउंड आ रहा है। ठीक है, तो इसके लिए हम लोग को करना क्या है, पहले तो आप लोग इस वायर रोप को पहले सेटिंग करेंगे। ठीक है, सेटिंग करने के लिए दोस्तों फिर ये वायर रोप उल्टा हो गया है, इस वायर रोप को पहले पकड़ के इसको सीधा कर लें। सीधा करने के बाद इसको सेटिंग करना पड़ती है। तो सेटिंग कैसे किया जाता है इस वीडियो के माध्यम से हम लोग जानते हैं। दोस्तों देखिए, ये समझे कि ये हम लोग का घड़ी का एक क्लोज हो गया, कोई सा भी आप लोग का ड्रम हो, इसी प्रकार से ड्रम रहता है जो वायर रोप का होता है। और ये अब समझिए कि हम लोग का एक घड़ी का क्लोज हो गया। और ये समझिए कि हम लोग का कट है, ये कट को ही सेटिंग में लिया जाता है, तभी जो ये वायर रोप है आप लोग का बार बार लूज नहीं होगा और नहीं बार बार मतलब साउंड आएगा, आप लोग को दिक्कत नहीं होगा। जब यही सेटिंग आप लोग नहीं करते हैं ना, ऑटोमेटिक आप लोग जाते हैं क्या करते हैं, वायर को ऑटोमेटिक सेट करके टाइट कर देते हैं, उसके बाद सोचते हैं कि ये सोल्यूशन हो जाए। नहीं, जो नए लोग होंगे उनको नहीं पता होगा तभी ये दिक्कत होता है, क्योंकि जो स्विंग के जो प्लान चलाए तो उनको सब पता रहता है कि सेटिंग करना पड़ता है। जो भाई लोग को नहीं पता है तो इसीलिए तो ये वीडियो बना रहे हैं कि आप लोग को ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाए। तो देखिए, ये समझिए कि ये घड़ी का क्लोज है, कभी भी आप लोग का M1T बैचिंग प्लांट का हो गया, जब भी स्किप सेटिंग करने जा रहे हैं, स्किप को वायर रोप को टाइट करने जा रहे हैं। देखिए वायर रोप टाइट क्यों किया जाता है, पहले इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग चर्चा कर लेते हैं। वायर रोप को टाइट इसलिए किया जाता है, जब हम लोग का स्किप बकेट बॉटम पर जाता है तो हम लोग का क्या होता है, साउंड आता है, एक्स्ट्रा साउंड आता है। मतलब जो बकेट होता है वो हम लोग का आवाज़ देता है। जब आवाज़ देगा ना तब हम लोग का वायर रोप को क्या करना पड़ता है, उसको टाइट करना पड़ता है। जब हम लोग टाइट नहीं करेंगे तो बहुत सारे जो नीचे का है हम लोग का बॉटम पॉइंट, बहुत सारा डैमेज हो सकता है, लोड सेल में प्रॉब्लम आ सकता है और कुछ भी हो सकता है। तो इसी के लिए ज़्यादा साउंड आए तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसकी बकेट का जो वायर रोप है उसको हम लोग को सेटिंग करना पड़ता है, बोले तो हम लोग टाइट करना पड़ता है। टाइट करने से पहले दोस्तों ये हम लोग का देखते हैं, ये ड्रम दिख रहे हैं, ये हम लोग का कट पॉइंट यहाँ पर दिख रहे हैं। समझिए कि ये हम लोग का घड़ी एक क्लोज हो जाता है।
क्लोज होने के बाद समझिए कि हम लोग का सेट कितना पर करना पड़ता है। ये 5 होता है ना, 5 के हिसाब पर इसको सेट करके तब जो वायर ऑफ है उसको टाइट करना पड़ता है। वही आप लोग ये सेटिंग नहीं कीजिएगा, कभी यहाँ पर कर दीजिएगा, कभी यहाँ पर कर दीजिएगा, या कभी यहाँ पर करके वायर ऑफ को टाइट कीजिएगा। आप कितना भी टाइट करते रह जाइए, 10 से लेकर या 100 बार भी करिएगा, कुछ सोल्यूशन आप लोग को नहीं मिलने वाला है। बार बार जो वायर ऑफ है वो लूज ही होगा, समझे। तो कभी भी आप लोग टाइट करें तो एक कट को मिला ले। देखिए यहाँ पर जो कट है ना, तो देखिए हम लोग का कभी भी यहाँ पर आप कभी भी देखिए तो घड़ी क्लोज 6 होता है और ये हम लोग का 12 होता है। तो 6 के बाद हम लोग कभी भी यहाँ पर 6 के बाद 5 आता है, तो 5 के करीब समझिए कि यहाँ पर रख के आप लोग सेट कर सकते हैं। और एक पॉइंट ये भी होता है, जो एक कट और स्किप का जो कट होता है स्किप का, उससे भी मिलाकर सेट किया जाता है। तो आप उससे भी मिलाइएगा तो वही सेम ही सेम आएगा, और नहीं तो आप 5 पर रख के यहाँ से 5 पर रख दीजिएगा, थोड़ा सा इधर कर दीजिएगा, तो जो आप लोग का सेटिंग है वो हो जाएगा। ये सेटिंग पर रख के और वायर पर जो है वो प्रॉपर टाइट करें, ढीला ना रहना चाहिए, प्रॉपर टाइट करें, तो जो आप लोग का सेटिंग है वो प्रॉपर हो जाएगा। आप लोग चाहते हैं कि पूरा प्रैक्टिकल वीडियो देखने के लिए, तो दोस्तों इस पर मेरे चैनल पर 2 से 3 वीडियो वायर ऑफ टाइट कैसे किया जाता है बना दिया हूँ, पूरा प्रैक्टिकल समझाया भी हूँ। तो मेरा इसका प्लेलिस्ट भी बनाया हुआ है स्किप वायर ऑफ का, मेरे चैनल पर प्लेलिस्ट में भी जाकर देख सकते हैं, या मैं एंड में भी आप लोग को दे दूँगा। तो ये सोल्यूशन आप लोग का हो जाएगा सेटिंग का, जो साउंड आता है, ठीक है। इसमें दोस्तों आप लोग को बता देता हूँ, इसमें सेलेक्ट स्टील भी रखा जाता है। जो सेलेक्ट होता है, सेलेक्ट कम से कम M1T का है, तो इसमें 500 से 600, देखिए हमेशा 600 ही रहता है। कभी कभी कारण में 550 भी रखना पड़ जाता है, कभी 500 भी रहता है, सेलेक्ट रहता है, ठीक है। जब सेटिंग में जाइएगा, स्किप सेटिंग में जाइएगा, तो उसमें आप लोग को दिया रहता है, आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद हम लोग बात करते हैं बार बार वायर ऑफ लूज, मतलब वायर ऑफ उल्टा क्यों हो जाता है। दोस्तों उल्टा इसलिए हो जाता है, इसमें 2 कारण हम लोग का होता है वायर ऑफ उल्टा होने के लिए। तो उल्टा देखिए किस लिए होता है, तो उल्टा हम लोग का दोस्तों 2 पॉइंट में, पहला पॉइंट के बारे में हम लोग बात करते हैं। पहला में हम लोग क्या कहते हैं, जब स्किप बकेट जब हम लोग टॉप से जब मटेरियल मिक्सर में डिस्चार्ज करता है, और डिस्चार्ज करने के बाद हम लोग बॉटम पर आता है, बोले तो हम लोग जहाँ एग्रीगेट का पोर्शन रहता है, सब मटेरियल लेता है, जब वहाँ पर आता है, तो जब मटेरियल डिस्चार्ज करता है ना, तो प्रॉपर कई कारण में मटेरियल प्रॉपर डिस्चार्ज नहीं होता है, और मटेरियल थोड़ा सा ज़्यादा ले लिया, ज़्यादा लेने के चलते भी जो सो जब हम लोग को नीचे आता है ना, तो थोड़ा सा झटका देता है। जब थोड़ा सा झटका देने के बाद जो हम लोग का वायर ऑफ है ना, तो थोड़ा सा क्या होता है, झटका देने के चलते वो भी हम लोग का जो वायर ऑफ है वो उल्टा हो जाता है। एक हर मतलब हमेशा ये नहीं होता है, कई कारण में मतलब थोड़ा कभी कभी कधार जो होता है ये प्रॉब्लमें आ जाती है। ये समझिए कि हर मटेरियल बार बार नीचे लेके जा रहे थे, ऐसा झटका जल्दी नहीं आता है। ये आप लोग को M30Z बैचिंग प्लांट में ये सब प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। जब बॉटम से हम लोग का टॉप से हम लोग का बॉटम पर लेके जाता है, थोड़ा तो मटेरियल बच जाता है 100 से 200 या 300 kg, वो जाने के बाद दोस्तों जब झटका देता है तो वायर को ऑटोमेटिक वो उल्टा हो जाता है। उसका पहला प्रॉब्लम ये हो गया। इसमें भी प्रॉब्लम में आ सकती है, हालांकि जल्दी नहीं आता है, कभी कधार ही ये प्रॉब्लम आता है कि आप लोग का जो मटेरियल नीचे से टॉप से बॉटम पर ले गया, तो थोड़ा सा झटका देने के कारण ये जो वायर ऑफ वो उल्टा हो जाता है। बट हमेशा ये सब नहीं होता है। इसमें दूसरा कारण जो होता है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि ये मैं खुद ये फेस किया हूँ बहुत सारा। ये मैं फेस करने के बाद एनालिसिस करने के बाद ही ये आप लोग को वीडियो में बता रहा हूँ, क्योंकि भाई कमेंट के तभी मैं समझ गया कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। कि दोस्तों ये जो हम लोग का स्किप बकेट जहाँ रहता है, जो बॉटम पॉइंट रहता है, वहाँ पर सेंसर दिया रहता है दोस्तों। वो सेंसर पर क्या होता है, जब हम लोग का स्किप बकेट जब हम लोग को टॉप से जब बॉटम पर जाता है, जब बॉटम पर जाने के लिए थोड़ा सा सेंसर जो है ना दोस्तों, वो थोड़ा सा लेट शो करता है। लेट शो करने के चलते जो ये ड्रम है ना, जहाँ कट होना चाहिए उससे ज़्यादा घूम जाता है, तभी ये प्रॉब्लम आती है। बोले तो इसमें सेलेक्ट भी रहता है, 500 से 600 के अंदर रख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होता है। बट जो हम लोग का जो बॉटम सेंसर होता है ना, उसमें दोस्तों बॉटम सेंसर में ये प्रॉब्लम आ जाती है। कभी जब हम लोग का स्किप बकेट जब नीचे जाता है, तो थोड़ा सा क्या होता है, थोड़ा सा लेट शो करेगा, मतलब ज़्यादा लेट नहीं, 1 सेकेंड भी लेट शो करेगा, तो ये ड्रम ऑटोमेटिक घूम जाएगा। ऐसा मेरे पास खुद ऐसा फेस, मतलब बार बार मेरा वायर खुद लूज हो जा रहा था, तो मैं खुद परेशान हो गया था कि ऐसा प्रॉब्लम क्यों हो रहा है। तो खुद मैं ऊपर जाके 10 मिनट पहले ऊपर था, मैं
मिलाया कि उल्टा क्यों हो रहा है, इसका कारण क्या है। तो फिर मैंने नोटिस किया, पूरा नोटिस करने के बाद ही तब मेरे को समझ में आया कि ये जो ये है, ये हम लोग का रुकने के बाद भी थोड़ा सा, जब कहाँ कट होता है वहाँ रुकने के बाद भी ये वायर ऑफ है, जहाँ स्किप बकेट है वहाँ रुक जा रहा है, बट ये नहीं रुक रहा है। जो ड्रम है ये नहीं रुक रहा है, स्किप तो वहाँ पर रुक जा रहा है जाकर, जो अपने का बॉटम पॉइंट है, बट ये नहीं रुक रहा है, थोड़ा सा एक फेरा ये उल्टा घूम जा रहा है। तो मैं नोटिस किया कि ये हम लोग का सेंसर का ही प्रॉब्लम है, इसको जल्दी सेंसर जो है वो नहीं मिल पा रहा है, इसीलिए ये जो है एक कट नहीं हो पा रहा है। तो फिर मैं क्या किया कि मैं सेंसर जो था, बॉटम सेंसर था जो इसकी बकेट का जहाँ पर सेंसर आता है, उस सेंसर को जाकर सेट किया। थोड़ा सा हल्का दूरी था, इसको दोस्तों सेंसर को सेट 10 mm पर आप लोग कर सकते हैं। इसका डिस्टेंस ना 20 mm पर इसका रहता है मैग्नेट मिलने का, बट इसको 10 mm पर सेट कर देंगे तो प्रॉपर सेटिंग हो जाता है। कभी कभार क्या होता है कि जो इसकी बकेट है, जो अंदर का ट्रैक है, कभी कभी ट्रैक से क्या होता है, कभी कभी इसकी बकेट हल्का इधर चला गया, कभी हल्का इधर आ गया, तो इसमें सेंसर भी तोड़ने का खतरा रहता है। तो उसी के लिए दोस्तों जो है ना, कभी कभी इधर चल जाता है दाब, मतलब ट्रैक के शर्ट के चलने जाता है तो इधर थोड़ा सा फाक हो जाता है, इसके चलते भी ऐसा प्रॉब्लम में आती है। तो इसी के लिए दोस्तों मैं सेंसर को क्या किया, हल्का मतलब सेट कर दिया, थोड़ा सा हल्का आगे बढ़ा दिया, मतलब सेंसर टूटे ना उसके हिसाब से भी सब सेट करके किया। तो ये जो प्रॉब्लम था ये सॉर्ट आउट हो गया। अभी तक मेरा 2-3 महीना में चला लिया, अभी तक मेरा उल्टा होने का तो कोई नामो निशानी नहीं आया। हम लोग का कभी भी उल्टा हुआ ही नहीं। हल्का बहुत मटेरियल भी नीचे लेकर चल जाता है तब पर भी हम लोग का जो है वो ऑटोमेटिक ये जो है ये जो वायर ऑफ उल्टा होने का है वो नहीं होता है। तो ये जो भी उल्टा होने का कारण होता है ना, समझिए कि हम लोग का सेंसर में ही प्रॉब्लम है। जो बॉटम सेंसर है उसको थोड़ा सा सेट कर दीजिएगा, ये जो सोल्यूशन है आप लोग का हो जाएगा। और ये सेटिंग का आप लोग का वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरा चैनल पर पड़ा हुआ है, प्रैक्टिकल देख सकते हैं। वायर रोप को कैसे लगाया जाता है इसका बारे में भी वीडियो देखना चाहते हैं तो इस पर भी पूरा एकदम बढ़िया तरीका से समझाया है। आप लोग को आधा घंटा का मैक्सिमम वीडियो है, तो अपना प्ले लिस्ट में मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन में इसका दे दूंगा या ऐड स्क्रीन में मिल जाएगा, तो आप लोग देख सकते हैं। और अभी ये चैनल पर नए लोग होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए होंगे तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों भाई शेयर करना ना भूलिएगा, इसी तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए, क्योंकि मैं छोटे छोटे टिप्स से लेके बेचिंग प्लान से पूरा इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर देता हूँ। क्या प्रॉब्लम है आया मेरे से कांटेक्ट करना है, आप लोगों को कुछ चीज़ पर भी प्रॉब्लम आ रहा है तो मेरे इंस्टाग्राम आईडी पर आकर मेरे से संपर्क कर सकते हैं, मैं सबका रिप्लाई ज़रूर देता हूँ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।